तो स्वागत है गाइस आप सभी का हमारे एक और ट्रैक्टर वीडियो में। तो यहाँ पर नीचू भाई ट्रैक्टर से आलू निकाल रहे हैं खेत को जोत कर। और यहाँ पे आलू निकाल रहे हैं और ये क्या कर रहे हैं कि ट्रैक्टर सीधा नहीं चला रहे इधर से उधर। और हाँ, ये इनका काम है ट्रैक्टर चलाना, तो ये तो चलाएंगे ट्रैक्टर। और तुम्हारा से काम करनी है गाइस, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करने का और वीडियो को एंजॉय करने का। तो आप लोग वीडियो को एंजॉय करो यार। इतने मोटिफाइड ट्रैक्टर से हम आलू की जुताई कर रहे हैं यार, और आप लोगों के पास चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, कैसे चलेगा यार। तो हाँ गाइस, आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपना एक आप में से प्यारा सा कमेंट भी करें, तो वो क्या हमें पता चलता रहेगा आपको किस प्रकार का वीडियो अच्छा लगता है, तो अगली बार हम उस प्रकार का वीडियो बनाए। ठीक है गाइस, देखते रहिए हमारे वीडियो को। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय गाइस।